एक बार एक कुत्ते को बहुत तेज़ से भूख लगी। उस कुत्ते को एक हड्डी दिखा, उसने उस हड्डी को उठा लिया। फिर वो उसे शांति से बैठ के खाना चाहता था, इसलिए वो नदी की तरफ जाने लगा। नदी की तरफ वो जब जा रहा था तो रास्ते में छोटी सी पुल मिली। पुल के ऊपर जब वो जा रहा था तो नदी पे उसे अपनी परछाई दिखाई दी। उसे लगा वो कोई और कुत्ता है जिसके मुँह पे और एक हड्डी है। तो वो उस हड्डी को पाने की लालच में नदी में छलांग लगा के भौंकने लगा। इससे क्या होता है कि उसके मुंह में जो हड्डी थी वो गिर जाती है। तो इस कहानी से हमें यही सीख मिलता है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए। जो हमारे पास है उसी में हमें खुश रहना चाहिए। एक बार एक कुत्ते को बहुत तेज़ से भूख लगी। उस कुत्ते को एक हड्डी दिखा।